Good morning, students. So before starting today's topic, let's recall the things which we have learned yesterday. So yesterday we had discussed about how we can conserve land, means conservation of land resource. Okay, and now we know very well that land is an important resource now. So we should conserve it. And yesterday we learned that by growing more and more trees, we can conserve, we can protect land resource. And next thing, we can check, we can control overgrazing. And next thing, we can regulate the uses of fertilizers, chemicals, means chemical fertilizers and pesticides. And next thing that we learned yesterday, landslides na, that mass movement in the earth, rocks and debris, earth down a slope. And next thing, we learned many causes also, that due to earthquake, volcanoes activities and deforestation, these can happen na, landslide. And the next thing, we learned the impact of that landslide also, that due to that the loss of life, the loss of property and the flood problem also people faced. And the next thing, mitigation mechanism also, yesterday we had discussed that according to this we learned about hazard mapping also, that with the help of this hazard mapping we can identify the areas where the chances of landslide are more and we can avoid the settlement near around these areas. And next thing means growing more and more trees, we can avoid the landslides na. So all these things yesterday we have discussed. So today we will start the next heading, the next resource, and that is soil. So after land, soil is given na, in this chapter name land we have done. Now next in line is soil. So beta, soil and land dikhne mein ek jaise lagte hain. Kai baar hum kya karte hain ki soil aur land ek hi word use karte hain, land ki jagah pe soil, soil ki jagah pe land. But there is difference between land and soil. Now see what is the difference between land and soil. Beta, jo land hai, in general we use the word land, like jo hamare mountains hain, jo hamare plateaus hain, plains hain, सारा का सारा पार्ट किस में आता है, लैंड. ठीक है, लैंड में जो 30% एरिया है वो सारा लैंड है. बट सोयल, सोयल क्या है, सब पार्ट है किसका, लैंड का. क्योंकि सोयल किस पे डिपेंड करता है कि टेक्सचर, कलर कैसा है, कि रेड सोयल है, ब्लैक सोयल है, ठीक है, फर्टाइल सोयल है. तो सोयल क्या है, लैंड का सब पार्ट है. ओके, सो टुडे वी विल डिस्कस अबाउट दिस सोयल. नाउ सी soil, soil resource, the layer of grainy substance covering the surface of the earth is called soil. Means land के ऊपर जो grainy substance होते हैं, बिल्कुल पतली पतली सी layer होती है, जो इसमें दिखाई हुई है, जो top है, top layer होती है जो land के ऊपर, ये होते हैं हमारे soil. ठीक है, इसमें क्या होता है, mainly humus और vegetation से बनती है ये. ठीक है, तो जो top soil होती है, जो ग्रेनी सब्सटेंस होते हैं लैंड के ऊपर, जिनसे जिसने पूरी लैंड को कवर किया हुआ है, दैट कॉल्ड सोयल. सो अंडरस्टूड दैट द टॉप मोस्ट, द अपर लेयर ऑफ द लैंड विच कवर्ड बाय ग्रेनी सब्सटेंस, वी कैन से दैट सोयल. सो अंडरस्टूड. नाउ सी बेटा, जो ये सोयल होती है, इसकी फॉर्मेशन में किसका सबसे ज़्यादा, मीन्स किसका कंट्रीब्यूशन है, लैंड फॉर्म्स का, कि लैंड फॉर्म्स डिसाइड करती है कि वहाँ की सोयल कैसी होगी. ओके, नाउ सी, लैंड फॉर्म्स मीन्स, लैंड फॉर्म्स प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, कंट्रीब्यूट इन द सोयल फॉर्मेशन. नाउ अब जो सोयल है वो किस किस से मिलकर बनती है. सी, ऑर्गेनिक मैटर, ऑर्गेनिक मैटर मीन्स हम जो हमारे डाइड एनिमल्स होते हैं, ठीक है, जो प्लांट्स होते हैं, जो उनके लीव्स होते हैं, वो क्या होते हैं, जो गिर जाते हैं, जो वेस्ट हो जाते हैं, और फिर वो मिलकर जो मींस ऊपर की जो लेयर होती है लैंड की, उसमें मिल जाते हैं, मींस जो सोयल को फॉर्म करते हैं. ठीक है, तो सोयल जो है वो किस किस से मिलकर बनते हैं, ऑर्गेनिक मैटर से, मींस ये डेड प्लांट्स, एनिमल्स होते हैं. ठीक है, एंड नेक्स्ट मिनरल्स, मिनरल्स वी नो वेरी वेल कि जो मिनरल्स में मिलते हैं. ठीक है, एंड वेदर्ड रॉक्स, वेदर्ड रॉक्स मीन्स कि जो रॉक्स होते हैं वो ड्यू टू टेम्परेचर और क्लाइमेट की वो ब्रेक डाउन होती रहती है, और ब्रेक डाउन होती है तो क्या होता है
कि जो सॉयल है वो अपनी फॉर्मेशन चेंज करती है. सी वेदर रॉक्स. नाउ हियर फर्स्टली वी विल लर्न दैट व्हाट इज वेदरिंग. ओके, सो वेदरिंग मीन्स, अगर हम सिंपली वर्ड में बोले तो वेदरिंग मीन्स ब्रोक डाउन होना, टूटना. ठीक है, ब्रोक डाउन इंटू स्मॉल स्मॉल पीसेस. द ब्रेकिंग अप एंड डिके ऑफ एक्सपोज रॉक्स बाय टेम्परेचर चेंजेस फ्रोस्ट एक्शन प्लांट्स एनिमल एंड मैन. मीन्स जो ये वेदरिंग होती है रॉक्स की, मीन्स जो रॉक्स टूटती हैं और वो फिर वो अपनी फॉर्म चेंज करती हैं, मीन्स सॉयल की फॉर्म चेंज होती है, तो वो वेदरिंग किस किस की वजह से होती है? फर्स्ट सी टेम्परेचर चेंजेस, कि टेम्परेचर में जब चेंज होते हैं, सपोज कि जब बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है जैसे डेजर्ट एरिया में है, तो वहाँ की जो सॉयल है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है? सैंड टाइप की हो जाती है ना, वहाँ पे जो रेत होता है उस टाइप की कन्वर्ट हो जाती है. ठीक है, ड्यू टू हाई टेम्परेचर, और जो उसकी फर्टिलिटी है बहुत कम हो जाती है. नेक्स्ट फ्रोस्ट एक्शन. अब फ्रोस्ट एक्शन कैसे? इन सेवेंथ क्लास वी हैव लर्नड अबाउट द ग्लेशियर्स ना, कि जो ग्लेशियर्स होते हैं मीन्स रिवर ऑफ स्नो, कि जब वो माउंटेन एरिया से पूरा का पूरा जो ग्लेशियर है मीन्स वो जो स्नो की जो स्लाइड है वो नीचे की तरफ जब स्लाइड करती है, मूव करती है, तो वो क्या करती हैं, जो आने वाले जो उसके रास्ते में जो रॉक्स होते हैं उनके साथ टकराती हैं, और जिससे बहुत इरोजन होता है, मीन्स जो रॉक्स हैं वो वेदर्ड हो जाते हैं, टूट जाती हैं. ठीक है, तो सेकेंड रीजन दिस अंडरस्टूड दैट फ्रोस्ट एक्शन, हाउ दैट ग्लेशियर जो पार्ट्स, जो ऊपर से जो ग्लेशियर है जब वो शिफ्ट होता है नीचे, ठीक है, जब स्लाइड होता है तो वो रॉक से टकराता है, और फिर रॉक्स का क्या होता है, वो टूट जाती है, वेदर प्लांट्स. अब प्लांट्स कैसे, कि जब प्लांट्स को हम कट करेंगे, जैसे हमने लास्ट टॉपिक में भी रीड किया था कि जो प्लांट्स है वो क्या करते हैं, उनकी रूट्स सॉइल को बाइंड करके रखती हैं. ठीक है, और जब प्लांट्स को निकालते हैं या कट करते हैं तो क्या होता है, उससे भी वेदर्ड होती हैं एनिमल्स. एनिमल्स विद देयर फीट एंड वैन दे ग्रेज्ड देन दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन दिस वेदरिंग. मीन्स ड्यू टू दैट ऑल्सो वेदरिंग ऑफ रॉक्स हैपन. एंड नेक्स्ट द मैन, मीन्स सम एक्टिविटीज लाइक माइनिंग एंड अदर एक्टिविटीज मीन्स डिगिंग. सो इन दिस वे ऑल्सो द मैन ऑल्सो मीन्स ड्यू टू दिस मैन एक्टिविटीज दिस वेदरिंग कैन बी हैपन. सो अप टू हियर इट इज क्लियर दैट जो वेदरिंग है इट मीन्स जो ब्रोक डाउन होना किसका, रॉक्स का. ठीक है, और इससे क्या होता है, रॉक्स ब्रोक डाउन होके सॉयल की फॉर्म में, मीन्स सॉयल को फॉर्म करती है. ठीक है, और वो सॉयल के टाइप को भी चेंज करती है. सो वेदरिंग में किस किस की वजह से वेदरिंग होती है, टेम्परेचर, ठीक है, एनिमल्स, मैन, एंड नेक्स्ट थिंग जो फ्रोस्ट एक्शन. ओके, नाउ नेक्स्ट थिंग इफ वी टॉक अबाउट द सॉयल प्रोफाइल. ओके, सो फर्स्टली लेट्स डिस्कस द सॉयल प्रोफाइल. सी बेटा, वन पिक्चर इज गिवन इन योर बुक ऑल्सो दैट आइसक्रीम कोन टाइप ना, सो दैट इज द लेयर ऑफ द सॉयल, मीन्स हाउ द सॉयल फॉर्म. सो फर्स्टली दिस टॉप सॉयल, दिस ग्रीनी सब्सटेंस, अर्लियर ऑल्सो वी हैव डिस्कस्ड दैट दिस ग्रीन लेयर, दिस इज कॉल्ड सॉयल. ओके, और सॉयल में क्या होता है, टॉप सॉयल में ह्यूमस होता है, वेजिटेशन. मीन्स ह्यूमस से क्या पता चलता है, आप जितना ज़्यादा ह्यूमस होगा सॉयल में, सॉयल उतनी ज़्यादा फर्टाइल होगी. जब ह्यूमस लेस होगा तो सॉयल फर्टाइल नहीं होगी. तो ह्यूमस से क्या होता है कि जो सॉयल है उसकी फर्टिलिटी इंक्रीज होती है. ठीक है, नेक्स्ट थिंग, अब जो इससे नीचे जो सेकेंड लेयर होते हैं सॉयल से नीचे, टॉप सॉयल, फिर उससे जो नीचे होती है उस लेयर में क्या होता है, मीन जो ऊपर वाली पतली लेयर है उससे जो थिन लेयर से नीचे अगर हम देखते हैं तो वहां पर क्या होता है, सब सॉयल, टॉप सॉयल, टॉप सॉयल से नीचे सब सॉयल सेकेंड लेयर विद सैंड सिल्ट एंड क्ले. अब इसमें जो सब सॉयल है, सब सॉयल में क्या होता है, सैंड सिल्ट एंड क्ले. एंड हाउ यू कैन नो दिस, बेटा जो बोरवेल्स होते हैं, देखा होगा आपने जो बोरवेल्स जब डिग करते हैं, बोरवेल्स लगाते हैं, तो क्या होता है कि पहले क्या होता है, सैंड आता है, फिर नीचे जब और नीचे जाते हैं तो क्ले टाइप में आता है ना, सिल्ट आता है, जो दलदल सी होते हैं उस टाइप की मिट्टी आनी शुरू हो जाती है. तो वो सेकेंड है कि सब सॉइल, सब सॉइल में क्या होता है, सैंड होता है, सिल्ट होती है और क्ले होती है. ओके, और उससे नीचे वेदर्ड रॉक मटीरियल. वेदर्ड रॉक मटीरियल मीन्स जो ये वेदरिंग होती है, ब्रोक डाउन होती हैं जो रॉक्स, अब जो बहुत पुरानी हो जाती हैं तो वेदर्ड होकर वो नीचे काफ़ी टाइम तक वो नीचे दब जाती हैं इनके. ठीक है, तो ये वेदर्ड रॉक मटीरियल है.
अब जो थर्ड होता है उसको बोलते हैं वेदर्ड रॉक मटेरियल, और वेदर्ड रॉक मटेरियल से भी नीचे जो मेन होता है हमारा वो होती है पेरेंट रॉक। पेरेंट रॉक मीन्स जो रॉक है हमारी वो वॉल्केनिक एक्टिविटीज से बनी है, ठीक है, या फिर रिवर्स की हेल्प से बनी है। सो ये जो पेरेंट रॉक होती हैं ये डिफाइन करती हैं किसको, टॉप सॉयल को। लाइक टॉप सॉयल ये लगा लोगी ये इसका बच्चा है और ये पेरेंट है। जैसे हमारे पेरेंट होते हैं, हमारे पेरेंट की कुछ ना कुछ क्वालिटी हमारे अंदर भी आती है ना, कि जैसे हमारे फीचर्स भी होते हैं, कई बार देख कर पता चल जाता है कि ये पेरेंट्स हैं, इनका ये चाइल्ड है। ओके, तो ऐसे ही सेम जो पेरेंट रॉक होती है वो इसको डिफाइन करती है टॉप सॉइल की, कि पेरेंट रॉक कैसी है, कि वॉल्केनिक एक्टिविटी से बना है, ठीक है। तो उस टाइप से फिर वो सॉइल भी होगी, एंड दीज इन डिटेल वी विल डिस्कस इन 10th क्लास। ओके, सो अप टू हियर इट इज क्लियर दैट इफ यू टॉक अबाउट द सॉइल प्रोफाइल देन देर आर 4 लेयर। टॉप सॉइल दैट इज बिकम विद द हेल्प ऑफ ह्यूमस एंड वेजिटेशन, एंड नेक्स्ट सब सॉइल। सब सॉइल में क्या होता है, सैंड सिल्ट एंड क्ले होती है, उससे नीचे जो होता है वेदर जो रॉक्स होती हैं वो होती हैं उसमें, और सबसे नीचे क्या होता है पेरेंट रॉक होती है। पेरेंट रॉक मीन्स जो किस किस वो एक्टिविटी से बनी है, किसने उसको बनाया है, और पेरेंट रॉक फिर किसको डिफाइन करती है, जो सॉयल टॉप सॉयल है उसका कलर, उसका टेक्सचर, वो किस पे डिपेंड करेगा, कि जैसा पेरेंट रॉक है, कि पेरेंट रॉक जिस भी एक्टिविटी से बनी है फिर उसको डिफाइन करेगा। ओके, जैसे यहाँ पे पेरेंट रॉक सपोज कि रिवर से बनी है, रिवर एक्टिविटी से, तो एलिवियल सॉयल वो फर्टाइल होगी, ठीक है। अगर यहाँ पे वॉल्केनिक एक्टिविटी से बना तो हो सकता है कि ऊपर वहाँ पे ब्लैक सॉयल मिले। ओके, सो दिस इज द सॉयल प्रोफाइल। नाउ कम हियर अगेन द फैक्टर्स ऑफ सॉयल फॉर्मेशन, मीन्स जो सॉयल फॉर्म होती है, जो सॉयल बनती है, अब उसमें किस किस फैक्टर का क्या क्या रोल है। ओके, सो सी फर्स्ट पेरेंट रॉक्स। पेरेंट्स रॉक्स नाउ वी हैव डिस्कस्ड दैट जो पेरेंट रॉक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब पेरेंट रॉक क्या करता है, डिटरमाइन करता है कलर्स, टेक्सचर। अब कलर की जो हमारी टॉप सॉयल है उसका कलर रेड है, ठीक है, रेड सॉयल भी होती है, लेटराइट सॉयल भी होती है, ब्लैक सॉयल भी होती है, एलुवियल सॉयल भी होती है, कि जो डिटरमाइन करता है कलर की सॉयल का, जो टॉप सॉयल का जो कलर है, मीन्स कैसा कलर फॉर्म होगा उसका, वो पेरेंट रॉक पे डिपेंड करता है। ओके, एंड नेक्स्ट टेक्सचर। टेक्सचर की वो टच करने में कैसी है, ठीक है, कि सैंडी है या फिर बहुत ज़्यादा क्लेई है। एंड नेक्स्ट थिंग केमिकल प्रॉपर्टीज, कि उसके अंदर कौन कौन सी केमिकल प्रॉपर्टीज है, फास्फोरस है, ठीक है। तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं, जो प्रॉपर्टीज हैं, वो किस पे बेस्ड है, पेरेंट रॉक पे, कि उसका बेस क्या है, वो कौन सी रॉक से बनी है, इग्नियस से बनी है। ओके, एंड नेक्स्ट थिंग मिनरल्स, कि जो मिनरल्स हैं वो भी पेरेंट रॉक पे डिपेंड करते हैं। एंड प्रीएमेबिलिटी, नाउ हियर प्रीएमेबिलिटी मीन्स क्या होता है, कि जो सॉयल है वो कितने वाटर को अपने ऊपर तक रखेगी या फिर वाटर अंदर तक जाएगा। जैसे जो डेजर्ट एरिया होते हैं उस वहाँ पे डेजर्ट एरिया में क्या होता है, हाई प्रीएमेबिलिटी होती है, मीन्स वहाँ पे वाटर बहुत नीचे तक चला जाता है, क्योंकि जो सॉयल होती है वो सैंडी होती है ना वहाँ पे, और फिर वो पानी बहुत नीचे तक चला जाता है, ठीक है। तो इस टाइप की जो है, कि जो प्रीएमेबिलिटी है मीन्स जो सॉयल है वो कितना पानी ऊपर तक रखेगी या फिर पानी नीचे तक चला जाएगा उसमें, तो वो किस पे डिपेंड करता है, पेरेंट रॉक पे। सो पेरेंट रॉक सॉयल फॉर्मेशन में सॉयल की मीन्स जो सॉयल है उसका कलर, टेक्सचर, उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज, मिनरल और प्रीएमेबिलिटी, ये किस पे डिपेंड करता है, उसकी पेरेंट रॉक पे। पेरेंट रॉक जैसी होगी वो सारी जो क्वालिटी है फिर उसमें होंगी। ओके, द नेक्स्ट थिंग क्लाइमेट। नाउ क्लाइमेट, हाउ क्लाइमेट फॉर्म द सॉयल, सी टेम्परेचर, की हाई टेम्परेचर है, लो टेम्परेचर है। हाई टेम्परेचर जैसे डेजर्ट एरिया में, ठीक है, कि टेम्परेचर के अकॉर्डिंग जो सॉयल है वो चेंज होती रहती है। एंड नेक्स्ट रेनफॉल इन्फ्लुएंस रेट ऑफ वेदरिंग। अब रेनफॉल कैसे, कि जो बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होता है, इन दी यस्टरडे ऑल्सो इन दी लास्ट वीडियो ऑल्सो वी हैड डिस्कस्ड, कि जब रेनफॉल होता है तो बहुत जो फ्लो में पानी आता है, जो माउंटेन्स पे जो रॉक्स होती हैं, जो ऐसे होते हैं रॉक्स, वो नीचे की तरफ आ जाती है ना, मीन्स ये जो माउंटेन्स हैं, अब इस पे जो रॉक्स हैं यहाँ पे, जब हैवी रेनफॉल होगा तो वो यहाँ से ये जो फुट हिल्स होती हैं माउंटेन्स की नीचे, तो यहाँ पे इकट्ठी हो जाएंगी ना सारी की सारी, मीन्स सॉयल फॉर्म यहाँ पर होगी। सो दिस ऑल्सो मीन्स हैवी रेनफॉल भी इन्फ्लुएंस करता है इसको,
क्योंकि हैवी रेनफॉल से क्या होता है, वेदरिंग होती है रॉक्स की, वो रॉक्स टूट कर नीचे आ जाती है ना, और यहाँ पर फिर क्या बन जाती है, सॉयल बन जाती है ना. एंड नेक्स्ट थिंग ह्यूमस. ह्यूमस अर्लियर ऑल्सो आई टोल्ड यू दैट ह्यूमस से क्या होता है, सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है जितना ह्यूमस होगा. अब ह्यूमस किससे बनता है, जो डेड प्लांट्स होते हैं हमारे, डेड एनिमल्स की बॉडीज होते हैं, ठीक है, तो वो जो रिमेनिंग पार्ट्स होते हैं वो हमारी सॉइल के टॉप लेयर में मिक्स हो जाते हैं, और जिससे कि जो ह्यूमस है वो बनता है, और ह्यूमस जितना होगा सॉइल उतनी ज़्यादा फर्टाइल होगी. सो अंडरस्टूड दिस सेकेंड, कि जो हमारा क्लाइमेट है उसमें हमारा टेम्परेचर आता है, रेनफॉल्स आता है, और ह्यूमस आता है. ओके, एंड द नेक्स्ट थिंग रिलीफ. रिलीफ मीन्स कि जो रिलीफ की हमारी जो लैंड है वो ऊपर है या नीचे है या प्लेन है. ओके, तो रिलीफ भी हमारी जो सॉइल फॉर्मेशन है उसको, उसमें उनका कंट्रीब्यूशन भी है. रिलीफ कैसे, जो एल्टीट्यूड होते हैं, जो बहुत ज़्यादा एल्टीट्यूड पे होता है लैंड पार्ट, जैसे हमारे माउंटेन्स हैं, तो वो क्या करते हैं कि वहाँ पर, जैसे ये मैंने बताया था आपको माउंटेन्स, कि जैसे अगर मान लो रिलीफ ऐसे है, लैंड हमारी माउंटेन टाइप में है, तो ये क्या करते हैं, जल्दी से वेदर्ड हो जाते हैं. मीन्स यहाँ पे जो सॉयल है वो जल्दी से वॉश हो जाती है, वो नीचे आ जाएगी ना यहाँ पर. सो एल्टीट्यूड भी डिफाइन करता है सॉइल फॉर्मेशन को. मीन्स अगर स्टीप स्लोप है तो वहाँ पे सॉइल फॉर्म नहीं होगी. सॉइल फॉर्म कहाँ होगी, नीचे यहाँ पर फुट प्लेन्स में. ओके, एंड नेक्स्ट स्टॉप डिटरमाइन एक्युमुलेशन ऑफ सॉइल, कि ये जो एल्टीट्यूड होता है ये यहाँ पर सॉइल को एक्युमुलेश होने से रोकता है, बिकॉज जो सॉइल है वो वाटर के साथ, विंड के साथ यहाँ नीचे आ जाती है ना. सो इन दिस वे. नेक्स्ट थिंग फ्लोरा फौना एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म. फ्लोरा फौना मीन्स जो प्लांट्स है, जो एनिमल्स है, वाइल्ड लाइफ, दैट ऑल्सो डिटरमाइन द सॉइल फॉर्मेशन, बिकॉज जो फ्लोरा एंड फना है वो जिस एरिया में रहते हैं आफ्टर डेथ वो उसी में मिक्स हो जाते हैं ना, उनके पार्ट्स, जो प्लांट्स हैं उनके लीव्स. ओके, और जो एनिमल्स हैं उनकी डेड बॉडीज, और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मीन्स जो छोटे छोटे वहाँ पे जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो भी मरने के बाद उसी जो सॉइल होती है, मीन्स जो लैंड होता है उसी में मिक्स हो जाते हैं. तो उसमें मिक्स होंगे तो फिर क्या होगा, जो सॉइल है वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल हो जाएगी. सो दिस ऑल्सो डिफाइंड मीन्स दिस ऑल्सो डिटरमाइन द सॉइल फॉर्मेशन. नाउ नेक्स्ट थिंग लास्ट पॉइंट एंड दैट इज टाइम. अब टाइम इट्स मीन्स द थिकनेस ऑफ सॉइल डिपेंड्स ऑन टाइम. सपोज कि जो बहुत सी, जैसे यहाँ पे है कि स्टार्टिंग में जब लैंड बननी शुरू हुई होगी, मीन्स जो सॉइल का फॉर्मेशन जब वर्क स्टार्ट हुआ होगा वेदरिंग के थ्रू, तो पहले जो सॉइल थी वो बिल्कुल पतली थी, थिन लेयर थी. ओके, अब जो थिकनेस बिल्कुल पतली है, अब दोबारा से वेदरिंग होती है रिवर के थ्रू, विंड के थ्रू, तो यहाँ पर ऊपर लेयर आ जाती है, ठीक है. सो जैसे जैसे टाइम बढ़ता है तो क्या होता है, ये जो सॉइल की जो थिकनेस है दैट विल ऑल्सो इंक्रीज ना. सो बेटा जो थिकनेस है मीन्स टाइम, अगर बहुत पुरानी सॉइल है तो उसकी थिकनेस ज़्यादा होगी, अगर टाइम पीरियड कम है मीन्स जो न्यू सॉइल होती है उसकी जो थिकनेस होती है वो कम होती है. सो अप टू हियर इट इज अंडरस्टूड. आई होप यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस ऑल्सो. नाउ सी बेटा, इफ वी टॉक अबाउट फ्रॉम स्टार्टिंग दैट देर इज डिफरेंस बिटवीन सॉइल एंड लैंड ना, बिकॉज सॉइल इन जनरल वी कैन से द होल पार्ट ऑफ लैंड, दैट इज लैंड ना मीन्स जो भी जहाँ पर हम खड़े हैं, मीन्स हमारे माउंटेन्स या प्लेट्यूज हैं, ठीक है, ऑल आर वी कैन इंक्लूड इन लैंड, बट सॉइल इज द सब पार्ट ऑफ दैट लैंड, बिकॉज सॉइल को हम क्लासीफाई करते हैं, जब लैंड को हम क्लासीफाई कर देते हैं डिफरेंट डिफरेंट बेसिस पे, उसके फीचर्स के बेस पे, देन इट कैन बिकम सॉइल. जैसे कि रेड सॉइल है, एलुवियल सॉइल है हमारी, ठीक है, ब्लैक सॉइल है हमारी जो कॉटन प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. नाउ इफ वी टॉक अबाउट द सॉइल, द लेयर ऑफ ग्रेनी सब्सटेंस कवरिंग द सरफेस ऑफ द अर्थ, मीन्स जो ग्रेनी सब्सटेंस है जिन्होंने अर्थ के सरफेस को ऊपर से कवर किया हुआ है. अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट थिंग और है कि जो सॉइल फॉर्मेशन है बेटा, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, कि एक सेंटीमीटर बनने में भी थाउजेंड ऑफ ईयर लग जाते हैं, तो बहुत मुश्किल से वो फॉर्म होते हैं सॉइल. इसलिए हमें क्या करना चाहिए, सॉइल को कंजर्व करना चाहिए. ओके, एंड इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट दिस ऑल्सो, दैट हाउ वी कैन कंजर्व दी सॉइल. ओके, एंड नेक्स्ट थिंग द वेदरिंग ऑल्सो वी हैव डन. वेदरिंग मीन्स ब्रेकिंग अप द रॉक्स इंटू स्मॉल स्मॉल पीसेस. ओके, एंड ड्यू टू दिस वेदरिंग द सॉइल फॉर्म
na, soil change its means type, and this weathering, it is due to this temperature, frost action, plant, animal and man. And next, the factors also of soil formation we had discussed, that in this first parent rock, second climate, third relief, flora and fauna and time we had discussed. So it is your homework that today you will read all these topics from your book. So tomorrow we will start the next soil conservation. Okay beta. So if you want to take screenshot, then take please.